السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله وعليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا. درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بن کر کے تشریف لائے. انداز بیاں گرچہ بہت شوخ نہیں ہے، انداز بیاں گرچہ بہت شوخ نہیں ہے، شاید کی اتر جائے تیرے دل میں میری بات. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پہ کلام نرم و نازک بے اثر. معزز سامعین کرام، عزیزان ملت اسلامیہ، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، پچھلے لیکچر کے حوالے سے میں بلا کسی تمہید کے آج اپنے موضوع کی ابتدا کر رہا ہوں. اور چونکہ آج اس ہال میں انشاءاللہ دو پروگرام ہونے ہیں، ایک پروگرام جو ہمیشہ چل رہا تھا اردو کا، اس کے بعد میں انشاءاللہ کیرلا زبان میں پروگرام ہوگا جس میں ہندوستان کے مائناز اور قابل احترام عالم اور قابل عزت شخصیت اور نہایت ہی بزرگ شخصیت شیخ عمر احمد مالاباری حفظہ اللہ، جو ہندوستان سے تشریف لائے ہیں، ان کا بصیرت افروز بیان ہوگا کیرلا زبان میں. اس لیے آج کا یہ میرا بیان انشاءاللہ نہایت ہی مختصر ہوگا، اور میں تقریباً 9:30 بجے تک اپنے پروگرام کو ختم کر دینا چاہتا ہوں. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ نہایت ہی سکون و اطمینان سے تشریف رکھیں. اور جیسا کہ آپ کو یہ بھی معلوم ہو چکا ہے کہ آج کے اس پروگرام میں میرا موضوع وہی پرانا ہے جس پہ میں نے پچھلے ہفتے تقریر کیا تھا، اور وہ ہے صوفیہ کے تعلق سے. حسب وعدہ میں نے پچھلے لیکچر میں یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ پچھلے زمانے کے جو صوفیہ گزرے ہیں ان صوفیوں کی باتیں تو ہم بعد میں مزید بیان کریں گے، آئیے کچھ اپنے ملکوں کے صوفیوں کی کچھ باتیں کریں. اور ہمارے ملکوں میں جنہیں اللہ کا مقام دیا گیا اور جن کی قبروں کو زیب و آرائش اور زیب و زینت دے کر کے جاہل عوام کو دھوکہ دیا جاتا ہے اور لوگوں کے اندر شرک و کفر کو، بدعت و خرافات کو نہایت ہی تیزی کے ساتھ پھیلایا جاتا ہے، کبھی ان کی کرامتوں کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے تو کبھی ان کے اخلاق کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے، کبھی ان کی زندگی کے اوپر روشنی ڈالی جاتی ہے اور عجب العجائب باتیں ان کی زندگی سے متعلق جوڑی جاتی ہیں، کبھی کچھ، کبھی ان کے مزاروں اور ان کی تربتوں سے لوگوں کو فیضیاب ہونے کی اور لوگوں کو مستفید ہونے کی دعوت دی جاتی ہے، تو کبھی کچھ تو کبھی کچھ، غرض جتنے منہ اتنی باتیں. لیکن اگر ان تمام
कहने वाले और बयान करने वाले और लिखने वाले लोगों से अगर आप दरियाफ्त करें और पूछें कि जनाब अली हमें एक बात बतलाएं कि जिन बुजुर्गों की करामतें आप बयान करते हैं अपनी तकरीरों में और जिनके मज़ारात और तुर्बतों के हवाले से आप लोगों को दावत देते हैं, हमें ये बतलाएं कि इनकी ये करामतें क्या ये मबनी बर हकीकत हैं, क्या ये दुरुस्त हैं, इसकी सनद क्या है, इसके हवाले क्या हैं। तो यकीन जाने आप देखेंगे कि वो इधर उधर की अपने इधर उधर की बातें करना शुरू करेंगे और अपनी बगलें झांकने लगेंगे। कोई सनद उन करामतों की नहीं है। हमें ये इल्जाम दिया जाता है, हमारे ऊपर ये तोहमत लगाई जाती है कि ये बुजुर्गों को नहीं मानते, ये औलियाए कराम की इज्जतों और हुर्मत को पामाल करते हैं, ये बुजुर्गान दीन के गुस्ताख हैं। और यही नहीं बल्कि मदनी ताजदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये गुस्ताखी करते हैं। ये एक ऐसा इल्जाम है, एक ऐसा बहतान है जो इंशाअल्लाह इस दुनिया के अंदर तो खुल ही रहा है, कयामत के दिन भी इंशाअल्लाह अल्लाह के सामने हमें खड़ा होना है और इंशाअल्लाह इन्हें भी खड़ा होना पड़ेगा और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत वहां फैसला फरमाएगा। हम बुजुर्गों की कदर व कीमत करते हैं या नहीं करते हैं, उनकी इज्जत और एहतराम हमारे दिलों में है या नहीं है, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन अवामुन नास की मालूमात के लिए हम बबागे दोहल ये ऐलान करते हैं कि दोस्त हमारा ईमान और हमारा अकीदा बुजुर्गों सालेहीन और उनकी करामतों के ऊपर है। लेकिन वो बुजुर्ग जिसको तुमने बुजुर्ग बनाया हुआ है, वो औलिया जिन्हें तुमने औलिया का नाम दिया हुआ है, वो मदारें जिनकी तुम परस्तिश और इबादत करते हो, वो दरगाहें जिनके सामने तुम जबी साइयां करते हो, जिनकी चौखटों को तुम चाटते हो, जिनके खाक को तुम खाके शिफा समझते हो और जिनकी करामतें तुम लोगों को बयान करते हो, उसमें कोई रंगीले शाह है, कोई हरे शाह हैं, कोई पीले शाह हैं, कोई जो है ब्रहना शाह हैं, कोई कुत्ते शाह हैं, कोई बिल्ली शाह हैं, कोई कबूतर शाह हैं, कोई खोते शाह हैं, कहीं घोड़ों की पूजा होती है, कहीं दरख्तों की इबादत होती है, कहीं कहीं बिल्लियों के तुर्बतों को खाके शिफा समझा जाता है, कहीं कुछ कहीं कुछ। हमें यकीनन ऐसे औलियाए कराम ना हम इन्हें औलिया समझते हैं और ना ही हम इन्हें औलिया इनकी करामतों के ऊपर ईमान और यकीदा रखते हैं। मैंने आप हजरात को बताया था और आप पिछले लेक्चर के अपने जहनों में अपने पिछले लेक्चर को आप जहन में रखें, हमने बतलाया था कि औलियाए कराम इन सूफियों के नजदीक कौन होते हैं, किन को औलियाए कराम ये मानते हैं, कौन गौसो कुतुब होता है, कौन अब्दाल औताद होता है, कौन नजबा होते हैं, इनके क्या काम हैं, इनकी क्या जरूरतें हैं। ये अकीदे इन सूफियों ने अपनी किताबों में बयान किए हैं और सूफियों के एजेंट अपने आप को फकीह मिल्लत, मुफक्किर मिल्लत, गाजी मिल्लत, शेखुल इस्लाम और न जाने क्या क्या इन अलकाब से इन बेचारे अवाम को गुमराह करते हैं और जुब्बो दस्तार की आड़ में लोगों के ईमान के ऊपर डांके डालते हैं और उनकी जेबें खाली करते हैं। कहीं नजराने वसूल हो रहे हैं, कहीं हदीये जा रहे हैं, कहीं तबर्रुक के नाम पे लूटा जा रहा है। कहीं देखें आप जरा मजारों का जायजा लें, हर जगह बक्स बने हुए हैं, हर जगह डब्बे रखे हुए हैं, यहां फलाने बुजुर्ग की नियाज हो रही है, यहां फलाने हजरत के नाम के नजराने डालो। अगर आपकी जेब पैसों से भरी है, अल्लाह की कसम आप सीढ़ियों पे चढ़ते चढ़ते मजार तक पहुंचेंगे और वापस आते आते आपकी जेबें खाली हो जाएंगी। अगर आपने कुछ नहीं दिया तो आपको बड़ी ही तीखी नजरों से ये मुजावर, ये सज्जादा नशीन और ये औलिया अल्लाह के ढोंगी बने हुए लोग ढोंग धतूरे करते हैं और लंबी लंबी दाढ़ियां बढ़ा के और चुब्बे दस्तार पहन के और लोगों को गुमराह करते हैं। आइए मैं अपने मुल्कों के सूफियाओं के का जिक्र करूं और अपने मुल्कों के उन औलिया का जिक्र करूं जिन्हें मैं औलिया मैं क्या कहूं, मेरे पास जो हवाले मौजूद हैं या जो किताबें मेरे पास मौजूद हैं उन किताबों के हवालों से तो मुझे औलिया कहते हुए भी शर्म आती है, हया आती है कि इन लोगों को इन्होंने वली अल्लाह बनाया हुआ है। बाद जगहों पे तो करामतें बयान की जाती हैं कि हजरत मखदूम समनानी की छोजा शरीफ हाफते मुहद्दिसे आजम फलाने बुजुर्ग ढकाने बुजुर्ग थे, उनके दरबार में दूध की पतीली लाई जा रही थी कि हजरत को दूध पीने के लिए पेश किया जाए। इतने में क्या हुआ कि हजरत को गिलास में दूध दिया गया
और गिलास में जब दूध दिया गया और हजरत पीने चले, जब तक एक बिल्ली ने झपटा मारा और गिलास नीचे गिर गया, हजरत को जलाल आया क्योंकि उस एक मासूम बिल्ली ने गुस्ताखी की, हजरत को जलाल आया। तो हजरत ने नजर भरी, जलाल भरी नजर उठाई, इतने में बिल्ली ने वो गिरा हुआ दूध पिया और वो मर गई, बिल्ली मर गई। तब हजरत को मालूम हुआ कि जरूर इस दूध में कुछ कुछ ना कुछ मिलाया गया है। चुनांचे पतेली जब पलट के देखी गई तो उसमें एक मोटी सी छिपकली मरी हुई मिली। अब हजरत ने फरमाया कि ये तो इसने हमारी जान बचाई है और ये तो बड़ी ही मोहतरम है। चुनांचे लोगों ने यूपी के अंदर उसका भी मदार बनाया हुआ है कि चोचा शरीफ एक जगह है, आप देखें, उसका भी मदार बना के पूजा जा रहा है। जिस तरह हजरत मखदूम समनानी के दरगाह के ऊपर नजरोनियाज चढ़ाए जाते हैं, इसी तरह से उसके ऊपर भी नजरोनियाज चढ़ाए जाते हैं, उसका भी उर्स होता है। मैं तो ये कहूं, मेरी तो जब ये वाकया मैंने सुना और ये करामत सुनी तो मेरे जहन में बात आई, मैंने कहा भाई ये बुजुर्ग जो हुए इनसे तो कहीं ज्यादा आलिमुल गए, वो बिल्ली हो गई है। बुजुर्ग जो लोगों की किस्मतें बयान करते हैं, बुजुर्ग जो लोगों को बेटियां देते हैं, लोगों को औलाद देते हैं, लोगों को रोजियां देते हैं, शिफा देते हैं, लोगों को मुसीबतों से बचाते हैं, इनसे कहीं ज्यादा जानकार तो वो बिल्ली निकली जिसने कि हजरत को तो दूध में पड़ी हुई मरी हुई छिपकली का इल्म नहीं हुआ लेकिन वो बिल्ली जान गई। तो इसका मतलब वो बिल्ली बड़ी मुबारक हुई। तो फिर हजरत की पूजा छोड़ के बिल्ली की पूजा, इसलिए हजरत की भी पूजा हो रही है और बिल्ली की भी पूजा हो रही है, भैंसे सूर की भी पूजा हो रही है, घोड़े शाह की भी पूजा हो रही है, यहां तक कि घोड़ों के बने हुए नाल समझते हैं ना, नाल, उस नालों की भी पूजा हो रही है, उसे भी शिफा समझा जाता है। और लोगों के दरमियान यह बयान किया जाता है कि बुजुर्गों के आसार और बुजुर्गों के जो तबर्रुक हैं उनसे शिफा हासिल करना, उनसे शिफा होती है, बुजुर्गों के जो तबर्रुकात हैं उनसे लोगों को शिफा होती है। और दलील क्या कि पेश किया जाता है, पता है आपको, कहां राजा भोज और कहां गगवा तेली। कुछ लोगों ने हमसे बयान किया कि भाई साहब आप ये जो मसल बयान करते हैं कि कहां राजा भोज और कहां गंगवा तेली, इसके बाद लोगों की समझ में ये बात नहीं आती है। लेकिन मैं आप लोगों की मालूमात के लिए बताऊं कि जिन लोगों के बारे में मैं ये बात और ये मसल कह रहा हूं वो बहुत अच्छी तरह से इस मसल को समझते हैं और जानते हैं कि मेरा मकसद इस मसल से क्या है। राजा भोज, एक भोज कच्छ है गुजरात के अंदर, वहां का एक राजा था, उसको राजा भोज कहा जाता है। और गंगवा तेली बेचारा गरीब तेल पेरने वाला, आप जानते ही हैं, उसे तेली कहा जाता है। तो उसने कभी राजा भोज की बराबरी का वो दावा किया था, तो किसी ने कहा था कहां राजा भोज और कहां गंगवा तेली, यानी चिनिस्बत खाकरा बा आलमे पाक। फारसी में किसी ने यह मसल कही कि चिनिस्बत खाकरा बा आलमे पाक, कहां जमीन की मिट्टी और कहां आसमान की वसतें, दोनों में क्या निस्बत है। तो यह है इस मसल का मकसद, समझ रहे हैं आप, कि कहां ये लोग और कहां। और दलील क्या दी जाती है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जब बीमारी हुई थी और वो मर्ज में मुब्तला थे तो अल्लाह ताला ने कहा था कि जमीन के ऊपर अपने पांव मारो और उस पांव की बरकत से वहां चश्मा उबल पड़ा। तो अल्लाह ने कहा अब इस पानी को पियो भी और इससे नहाओ भी। और चुनांचे अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उसको पिया भी और उसको उससे नहाया भी और शिफाया भी हो गई। कहते हैं कि पानी की वजह से हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को शिफा हुई तो क्या पानी खुदा हो गया, पानी के कतरे खुदा हो गए। तो जो शिफा, अब इससे दलील ली जाती है कि इसका मतलब यह हुआ कि हजरत के कदमों की बरकत से वो पानी निकला, पानी हजरत के कदमों की बरकत से निकला तो वो पानी तबर्रुक ठहरा, किसका, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का, और खुद ही उनको पीने का और नहाने का हुक्म दिया तो उस तबर्रुक से उनको शिफा हुई, गोया उस पानी ने उसमें शिफा पैदा की। इन जाहिलों को कोई समझाए, अगर हम एक सेकंड के लिए, अव्वलन ये तो कुरान की तावील बातिल है, इस तरह से ये तावीलात करके, इसीलिए मैं कहता हूं कहां राजा भोज और कहां गंगवा तेली, कहां अय्यूब अलैहिस्सलाम और कहां इनके ये कुत्ते शाह, रंगीले शाह, पीले शाह और हरे शाह, उजाले शाह और अंधेरे शाह, और फलाने ख्वाजा, ढकाने ख्वाजा, फलाने हजरत, फलाने ढगे, जिनकी कोई हिस्ट्री नहीं, जिनकी कोई तारीख नहीं, जिनकी कोई सनद नहीं, जो कौन थे क्या थे इन्हें पता नहीं, लेकिन हमें अच्छी तरह से मालूम है।
भले इन बेचारों को पता न हो, लेकिन हमें अच्छी तरह से मालूम है। क्यों? ये किताबें मेरे पास मौजूद हैं। ये किताबें उन्हीं के प्रेस से निकली हुई, उन्हीं के मोतकदीन की छपाई हुई और तबाअत की हुई ये किताब है। अगर इन किताब